अस्सलाम वालेकुम। आज की डील में मैं बहुत ही मुनासिब कीमत में आपको कर दूंगा। रेडी टू ब्रीड हो गए और डीएनए के साथ हो गए। ये सारे के सारे स्प्लिट डेल्यूट्स है। जैसा कि ये नंबर 10 है, ये 10 नंबर में फ्लाइट में आपको जितना भी बर्ड नजर आ रहा है ये स्प्लिट डेल्यूट्स है। इसमें आपको ग्रीन फिशर स्प्लिट ब्लू स्प्लिट डेल्यूट, ब्लू फिशर स्प्लिट डेल्यूट, पार्लो फिशर स्प्लिट डेल्यूट, ग्रीन ऑफलाइन स्प्लिट डेल्यूट, ब्लू ऑफलाइन स्प्लिट डेल्यूट, पार्लो ऑफलाइन स्प्लिट डेल्यूट, ये सारे के सारे डीएनए मेल्स हैं। इससे नीचे 11 नंबर इस स्लाइड में आप जितने भी बर्ड नजर आ रहे हैं ये सारी स्प्लिट डेल्यूट की हेन है। इसमें भी ऑल कलर्स हैं, जैसा कि ग्रीन ब्लू, पार ब्लू, ग्रीन ऑफलाइन, ब्लू ऑफलाइन, पार ब्लू ऑफलाइन। जो भाई लेना चाहे प्रोफाइल पे जाए, वहां पे मेरा नंबर मौजूद है, आप राब्ता कर सकते हैं। कार्गो ऑल पाकिस्तान अवेलेबल है।